तो चलिए बताता हूँ फेसबुक के बारे में कुछ रोचक बातें। जैसे कि आप यूट्यूब स्टूडियो यूज करते हो और फेसबुक के अंदर भी क्रिएटर स्टूडियो है, तो उसके अंदर क्या फीचर है, तो चलिए आज इस वीडियो में बात करते हैं। जैसे यूट्यूब के अंदर म्यूजिक की लाइब्रेरी होती है, यहाँ पर भी फेसबुक की फ्री साउंड कलेक्शन होती है। फिर फेसबुक के अंदर इसके ऊपर क्लिक करते ही आपको ऐसे ही पेज देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पर आपको लगभग 9000 से ज़्यादा म्यूजिक मिल जाते हैं। ये जो साउंड है आप यहाँ पर सिंपली इसे प्ले भी कर सकते हो और यहाँ पर क्लिक करके इसे डाउनलोड भी कर सकते हो। और तो और आप यहाँ पर ऑल जेनर, मूड और ड्यूरेशन के हिसाब से सारे के सारे यहाँ पर ऐसे अरेंज कर सकते हो और फिर इसे डाउनलोड भी कर सकते हो। क्या इससे पहले आपको फेसबुक के बारे में इतना पता था? अगर पता था तो लाइक कर दीजिए, और पता नहीं था तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।